लेमन ग्रास ये एक आयुर्वेदिक पौधा है। इसकी तासीर गर्म होती है। तासीर गर्म होने के कारण इसे सर्दी, खांसी, जुखाम, नज़ला और बुखार में यदि काढ़ा बना कर दें तो सर्दी खांसी से निजात मिलती है। इसके गुण तो बहुत हैं। ये बहुत ही अच्छी होती है, उसका टेस्ट और सुगंध भी अच्छी होती है। और यदि चाय में हम थोड़े से टुकड़े करके डालेंगे तो चाय भी स्वादिष्ट बनेगी। चाय स्वादिष्ट बनेगी, साथ ही आपको सर्दी खांसी में भी राहत दिलाएगी। चाय को 2-3 बार उकाल लें और फिर चाय को सर्व करें। चाय बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।